अस्सलाम वालेकुम। हकीम अमीर अहमद ख़ान बशूर दवाखाना। हमारे पास बहुत सारे मरीज़ जो है ना मुख्तलिफ़ किस्म के, हमारे पास जनरल प्रैक्टिस है, हमारे पास हर किस्म का मरीज़ आता है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है, हमारे पास हर किस्म के मर्ज़ का शाफ़ी इलाज हम कोशिश करते हैं कि दें, और अल्लाह का करम है एक नहीं हमारे पास बेशुमार नुस्खे मौजूद होते हैं। तो लेकिन हमारी कोशिश होती है कि हम आपको एजुकेट करें, आपको बताएं, आपको समझाएं कि आपने किस तरीके से जो है ना आपने अपने मर्ज़ को दूर करना है। लेकिन इसमें सबसे अहम चीज़ यही होती है, हम डायग्नोस करते हैं कि प्रॉब्लम है कहाँ कहाँ नहीं। उसके मुताबिक जब आपको दवा दी जाए, अल्लाह करम करता है कि बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट मिलते हैं। आजकल जैसे फ़र्ज़ के मैं देखता हूँ कि खांसी का बहुत ज़्यादा जो है ना ज़ोर होता है। खांसी जो है वो मैंने देखा है कि बहुत सारी जगहों पर जो है ना मुश्किल एक ये होती है कि इतनी सारी दवाइयाँ खाने के बावजूद भी जो है ना खांसी ठीक नहीं होती। मैं एक बहुत ही कमाल का नुस्खा आपको चाहूँगा कि आप तक शेयर करूँ। आपने ऐसा करना है, बादाम की मगज़ लेने हैं 7 अदद, काली मिर्च जो है ना जी उसमें 7 दाने डालने हैं, और इसमें जो है 1/4 टीस्पून जो है ना आपने अपना हल्दी मिक्स करनी है, और इसको अच्छी तरह बारीक पीस लेना है। इसको ये चटनी की तरह जो है ना आपने बारीक पीसना है, और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर बारीक पीसना है। फिर इसमें थोड़ा सा मीठा मिला लेना है। मीठा मिलाकर और ये आपने जो है ना दिन में कम से कम आपने 3-4 मरतबा 5 मरतबा लें। अल्लाह करम करेगा, आपका गला, आपकी आवाज़, आपकी खांसी इससे फ़ौरी तौर पर ठीक हो जाती है। ये देखें मेरे ख्याल में 2-3 रोज़ लेंगे, अल्लाह करम करेगा आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ये देखें इसी तरीके से मैं समझाता हूँ, जो छोटे छोटे नुस्खे होते हैं, जो आपके घरेलू चीज़ें होती हैं, इनके अंदर अल्लाह ताला ने बहुत शिफा रखी है। ख़ास तौर पर हल्दी के मुतालिक तो यह है कि हल्दी तो मौजज़ाती किस्म की जो है ना दवा है। तो इसको आप अच्छी सी हल्दी लेकर अपने घर में इस्तेमाल करें। तमाम जिस्मानी दर्दों के लिए बहुत ज़बरदस्त होती है हल्दी। जब भी आपके जिस्म में दर्दें हैं तो सबसे बेहतरीन पेन किलर जो है वो आपकी हल्दी है। हल्दी के आपने 1/4 टीस्पून, हम बताते हैं कि तकरीबन 1 कप आपने दूध में डालकर उबाल कर, और अगर इसको लें तो अल्लाह करम करता है कि आपकी जो है ना जी अपने जिस्मानी दर्दें जो है इंशाअल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। इसी तरीके से कोशिश यही करें कि अपने छोटे छोटे ये नुस्खे हों, इन्हीं नुस्खों से अपने आप को जो है ना महफूज रखें, बचाएं, ठीक है, और इसी से इलाज करें। मैं आपको बहुत मशकूर हूँ, आप अपनी दुआओं में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम।